Majeed Malik Saab has worked in army institutions for all of his life, but close to retirement he moved to Lahore, and he was such a good addition to the ophthalmology of Lahore that he was very much welcomed by the society and by the overall platform of ophthalmology. He immediately started participating in all the activities of OSP and otherwise, and he was included in the hierarchy of OSP. He also served as the General Secretary of Pakistan Association of Cataract and Refractive Surgery for 2 years, and contributed a lot in the development of that subspecialty. He's a good presenter, he's a good orator, and currently serving as Professor of Ophthalmology in Abdul Medical College, which is a private institution. Before that, he was in CMH Tower as head of the department and head of the institution of ophthalmology. So we welcome you, sir. Thank you very much for sparing your valuable time and coming and participating in this activity, which is going on for last almost 7 months now. December we should be here. Thank you very much. I was inspired mainly by His Excellency Prof. I am an advanced and since 2002, when we met in an exhibition of Prof. in Karachi for the first time, and I was so impressed by him and his way of communication skills and friendship that I tried my best to deposit to Lahore ever since. And I had 9 years stay in Lahore, seeing I did from there, and as he told, I got a OSP in various capacities. At the present, I am international and local and international coordinator for cataract and refractive surgery in Pakistan. So today the topic is since cataract has started and basics, remote basics, professional basics have been discussed previously. Today we are discussing the steps and to facilitate our junior carpet and quality of surgery in regular visitation. This is the aim. We can handle order of cataract, especially the common ones are actually directed at this stage. So, anesthesia may be tropical, tiny, hydrocolumbar, dark, general, all of us are better than depending upon the requirement of the patient. Disinfection. It was in the cataract visitation. हम ये करते हैं कि 10% पाउडर से 10 मिनट के लिए हम मसाज करते हैं लगा के अराउंड द आई एंड जस्ट बिफोर सर्जरी 5 मिनट्स बिफोर सर्जरी वी इंस्टिल दिस टू ड्रॉप्स ऑफ 10% पाउडर इन द विदिन द लेटरल्स एंड कीप इट देयर फॉर 5 मिनट्स वेरी वेरी यंग बिकॉज़ दिस रिड्यूसिंग नंबर ऑफ क्या की स्ट्रेन एज फॉर और तब एंटीबॉडी ड्रॉप बिफोर सर्जरी सर्जरी क्या कर रहे हैं मैं तो हम लोग अवॉइड करते नहीं करता जो सर्जरी फायदा जो तो ये था एवरीथिंग इज बीइंग वॉच जिस वक्त थोड़ी बहुत मसाज कर रहे होते हैं ना जस्ट टू मेक द आई बॉल सॉफ्टर उस वक्त एक आदमी ड्रॉप एंटीबॉडी का मॉक्सीफ्लॉक्सिस इनहिबिटर मैं जब स्टार्ट करते हैं देखो तो भी वी मेक वन समथिंग मेक टू सी समथिंग विद दिस सो I generally make good decisions, but here, when we are going to carry out some sophisticated surgery or surgery with multifocal or toric lenses, then we take 3 MCM, 3 MCM, 5.2 MCM, and 1 MCM for cystectomy resection. Before making decision, we have to localize the decision. It's not only the surgery just to take out cataract and then implant, but to reduce or minimize the pre-existing astigmatism. So this picture shows
ways, angles of the diaphragm where we can enter to reduce the vestibular. When the patient is in front of us, the way it's duration on the right side, whether it's right eye or left, when it's the degree is on the left side. And that way you mark the angle, and this is instrumentation is 45 degrees, 60 degrees. We may see in there that will reduce the plus estimation. Then जब भी हम करते हैं इसका जब डिग्री रेटिंग आती है उसमें माइनस में शो करते हैं उसको ट्रांसपोज करें प्लस में करें उसमें जो नंबर आते हैं उस एंगल से हमें जाना है तो आप रिड्यूस करेंगे इसको फॉर एग्जाम्पल इस पेशेंट के से यहाँ पे अगर आप सभी यहाँ पे करते हैं इसको से 120 डिग्री है अगर एस्टिमेशन माइनर है लेस देन 0.5 या अगर स्पीड टेम्पोरल प्रेशर इज बेस्ट इसको खास कर नहीं पड़ता है फिर इसको थोड़ा सा कम कर देगा वहाँ पर लगा दें If you have to deal with astigmatism, you have to reduce astigmatism, then you have to enter to clear cornea. But if you have to avoid any corneal involvement or if there is no astigmatism, it is better to enter from limbus or from sclera. In this case, it is 60 degree. If the astigmatism is up to 1 diameter at 60 degree, for example, in this patient. Incision in clear corneal, incision should not be less than 3 millimeter. Or even if it is moderate to start with, at that time, you can extend it to maybe 3 millimeter. Less than 3 millimeter is less protective for reduction of astigmatism. And if astigmatism is 1.25 diameter, similar incision at 180 degree to this incision will add to the pressure of this asymmetric power. What we do here? I tell you to do your own traditional surgery of this eye and at the end of it you will merely see in there of the same size. Or so you can see it your location from the inverse towards the center of the cornea. Wo kitne millimeter ka kitne diameter ke sath relationship hai aisi koi cheez hai मैंने यहाँ पे पॉइंट फाइव था तो मेरे साथ पॉइंट फोर आ रहा है मेरा तकरीबन 3-4 सौ में इट्स नॉट क्लियर कॉर्निया इसका ब्लीडिंग हो गया रिजल्ट काम आ जाएगा तो अपन बड़े से क्या होगी ठीक तो जैसे कॉर्निंग ग्रोथ होगी हार्वेस्ट होगी रिजल्ट से अल्टीमेटली भी आउट ऑफ योर ओन रिक्वायरमेंट टू चेंज होगी क्लियर कॉर्निया सी एंड विद नो रेस्टोरेशन उसमें आपको फायदा होगा जब डबल आप ने सी ना सिर्फ लगा दिया या सामने में आप आदत डाले या तो सेंट सी एंड आप सेकंड चबर कर लगाएंगे हम लोग कहते हैं कि राइट फिर कमर जाते हैं ऐसे चबर वाला डर से लगता है ये देखने लगा देते हैं कि आप से अंडर से अंडर वाले से बाद में डिग्री काटते हैं 70 डिग्री पे आप 120 पे आ रहे हैं 120 के अगेंस्ट आप 7 इंसियन नहीं 120 पे उसे 180 से 180 एंड दिस इज वेरी टाइट टू आई मीन ऑलरेडी जो सर्जरी हो जाए फिर रिड्यूस एस्टिमेट तो खर्चा भी नहीं आएगा ना वो टोटल ना चाहिए 1.5 तक अगर है ना तो आप 0.5 रह जाएगा 0.4 रह जाएगा बड़ी कंफर्टेबल होती है पेशेंट विल बी हैप्पी करो एनी एडिशनल फाइंड से नाम का दिस में कौन होता है आप सम पीपल आर राइट हैंडर सम पीपल आर लेफ्ट हैंडर सो इफ यू हैव टू डू फेको फ्रॉम लेफ्ट साइड से 45 डिग्री पे है उसका इस हाईएस्ट मोमेंट आप लेफ्ट से सर्जरी नहीं कर सकते यू रोटेट योर सेल्फ फ्रॉम दैट अपने आप को मोड़ नॉट टेबल को मूव करें या आप हैबिट बनाए कि लेफ्ट से भी कर सकते हैं तो हैबिट कर कर सकते हैं यूज बहुत हैंड पर यूज दीज आर सम सॉर्ट्स ऑफ आवर ओन ऑपरेशन पर से यस एंड से करो ये थोड़ी बहुत थोड़ी सी ऐसी चीज और काम करें साइड से कम लगाएंगे प्रेफरेबली लोकेशन इसकी
depending upon the bias and estimation of the bias and the estimation. Moon may be 1 step, 2 step, or 3 step. Ideally, it should be at least 2 step or 3 step. We see which of the images would be or upon the appraisal. Location the object, wherever it is, steeper. It is possible to knock in. So, मतलब सिंपल प्लेन में क्या अगर 90 एक्सिस पे माइनस का सिलेंडर है तो 90 पे ही इंसिजन देना है. माइनस का सिलेंडर 90 पे है तो 90 ही पे इंसिजन देंगे, 180 पे देंगे. ये चीज है. अब इसमें से देखिए सर, हाउ डिफिकल्ट और इजी इट इज टू चेंज योर पोजीशन, टू चेंज द साइड ऑफ इंसिजन इन एवरी पेशेंट. Because you know you are used to doing the steps of surgery, your trench and all that. आपने अपना सारा system learn किया. Then theoretically speaking, yes, कि जितना जैसे-जैसे stimulus हम उससे उसका बंदा उसको location को change करे. लेकिन practically speaking, आप कितना frequently change करते हैं अपना? Practically, patient होते हैं ना लोग, मुझे लोग same patient होते हैं. जैसे मैं charity अपने example and can't do it. बट अगर मैं अपने जब मैंने 3-4 बजे करने अपने हॉस्पिटल में अपने सेवी पार्ट करने या आई एस ओ से उधर मैं मेरे पास टाइम पिकअप ही होगा देन आई डू इट एट पार्ट. बट थर्टी में नहीं होगा It's
इसको डालें तो आप यू कैन रिटेन द ट्री चैम्बर बाय परफॉर्मिंग सर्जरी इसमें डाला जा सकता है। ये एक डेमोंस्ट्रेशन है जो हम डालने सब करते हैं, इसके उसके बाद करते हैं फिर होता है कि आप इस हेड को दोबारा करते हैं यहाँ से फोर ऐसा बस 5.5 जस्ट रूटीन इसमें अगर इसको मचे इस्तेमाल करें बेटर क्वालिटी एंड जनरल समूह देन वी कैन परफॉर्म द इस एक्स्ट्रा पावर मचे अदर वन इज इंट्रा पोर्शन इंट्रा पोर्शन इज मोर कंफर्टेबल टू परफॉर्म and it takes less time. हम कई बार तो शुरू करते हैं सीसी विद सिस्टम एंड देन वी यूज द प्रोडक्ट एंड देन कम्स टू द प्रोडक्ट इसमें एकदम आप अपनी वो जाएगा आप कर लेते हैं अदर प्रोडक्ट एंड इफ यू सी समथिंग रॉन्ग यू कैन वो टेक ओवर देयर आप ये वैसे में प्रॉब्लम हो जाते हैं सिस्टम का इवन देन यू रिटर्न प्रोडक्ट देयर टू हैव योर एक्सेस अगर आपका थोड़ा डिसेंटर हो जाए ना एक्सेस छोटा बन जाए तो आप उसको क्रैक करने की कोशिश करते हैं कि नहीं करते हैं यहाँ के लोग में है थोड़ा आगे करते हैं ये मैं तुम्हें लाइक नहीं करके रन कर जाए तो आप दबड़ी पता है
अगर आपने एक दिन इधर ध्यान होटा अपने दूसरे के शुरू किया स्टिल करके आप एक नई पढ़ी पर डबल डी कम नजर आता है तो आ जाती ना लाइसेंस ड्यूटी अभी आप इतना चाहे भाई सब इंडस्ट्री प्रोडक्ट बने को लेकर और कैसे करते हैं इसको जाने यहाँ क्या आपने सैनिक बने
क्योंकि आगे का सेंटर इस तरह के ब्रेक हो जाए के साथ पहले तो आप ट्राई करें कि विस्को इलास्टिक से ही हो जाए और विस्को इलास्टिक का ही कैनुला जाए उसी के साथ आप सैनिकी को ट्राई करते रहें ब्रेक करते हैं। सेकेंडली या तो 1 cc नीडल आई टी का 1 cc नीडल और उसकी जो कटिंग एज है उसको आयरिस वाली साइड पे थोड़ा सा रखते हुए मतलब यूज इट एज अ ब्लेड उसको वो कर सकते हैं पीछे ना जाए आयरिस वाली साइड पे रखें अपने आप को अगर जी या हाइड्रो डिसेक्शन वाला उसका फ्लैट होता है जिसको डाल के उसके साथ हां जी हां जी और कुछ भी नहीं है पैर के पास बट सर पेशेंट लेवल में आप एनेस्थेसिया लेवल पे ऑन द कैप्सूल कैप्सूल में अपना वजह क्या तरह से आपकी खराब हो जाएगी रिकॉर्ड पेशेंट नंबर पे इस मैटर तो मैं और है ये ऐसा होता है परंपरा भी कैसे अगर करते हैं ये असर विट्रस में मतलब आयरस के लेंस के अंदर ही बल्कि सिलिकॉन ऑयल का इजाफा होता है आया होता है जी वो काउंटिंग फिगर वाला भी आपको कोसेगा जी सर जी आपने खराब की है पर होती है इसलिए कमी नहीं होती और इतनी बड़ी लार्ज साइज में है बट इमीडिएट फंड पर हाइब्रिडाइजेशन अल्टरनेशन हाइब्रिडाइजेशन ऑफ द नेक्स्ट प्रोसीजर ऑफ हैंडलिंग द न्यूक्लियस डिटेल बताने जरूरत है हाइब्रिडाइजेशन में करने क्या होता है कि यू टेक हाइब्रिडाइजेशन यूनिट जस्ट ऑन द बैक ऑफ रिम ऑफ द एंटीरियर कैप्सूल एंड देन पुश द ग्रोथ This will separate all the length from the capsule. Hydrodynamination, go deep at the level of upper nucleus and then push forcefully. This will take away the nucleus away from the cortex and it will be easy for you to move it out. Our rotation method, the EJ instrument, typical sample will be in. उसके ऊपर रख के माउस रोटेशन कितनी इम्पोर्टेंट बहुत इम्पोर्टेंट अगर ना हो सके तो अगर उसमें एक और चीज नोट कर लें हार्ट कैटरेक्ट वंस यू कैन नॉट सी द फ्लो क्या आपको पता नहीं चला कि फ्लो के पीछे जा रही है नहीं जा रही डोंट डू कंप्लीट कंसीडर किस केस में उससे पूर्ण कैटरेक्ट होगी unless you you know it very well because if you can make the sound hard cutting mein puri aise nahi karna chahiye aur rotation bhi kya karna chahiye aram se shuru kare hain usse karna chahiye deep banking kar sakte hain usme speed of is tarah ho raha hai jisse I tried to rotate the nucleus it did not rotate I took the simple camera in to move some of the cortex from anterior and posterior jab aap anterior cortex ki फिर इसको खींचते हैं तो थोड़ी सी पीछे से भी आगे आ जाए तो ये करने से जब डी बल्किंग होगी उसके बाद फिर थोड़ा सा हाइड्रो सेक्शन की और न्यूक्लियस को रोटेट किया तो वही इजी होता है नहीं नॉर्मल भी कई दफ़ा ऐसा होता है कि आपने हाइड्रो सेक्शन कर भी दी है फिर भी नहीं वो रोटेट कर रहा इतना टाइटली वो स्नग फिट होता है उतना टाइटली फिट है तो फिर उसको थोड़ा सा कॉटेक्स मूव कर लें वो लूज हो जाएगा फिर उसे रोटेट कर दीजिए आपने
इसमें ये सेंट्रल रिंग गोल्डन रिंग साइन गोल्डन साइन इज साइन इज द आइडियल ये आ गया आप इनके साथ में सेपरेट रहा एपिडिविडेंस उसके बाद सर आपका वैसे क्या ख्याल है कि हाइड्रो डिलिनेशन इन अ सॉफ्ट कैटरेक्ट इज ऑलवेज प्रेफरेबल क्योंकि इसमें आपका एपिन्यूक्लियस की एक जो शीट रह जाती है और उसमें जो कि सॉफ्ट कैटरेक्ट है और आपके वैक्यूम अगर हाईवे आप कर रहे हैं तो एकदम जो आपको एक डर होता है कि भाई आप सक्शन करते हुए वैक्यूम के साथ सब कुछ एकदम खींच लेंगे तो एक एपिन्यूक्लियस की शीट जो है वो आपकी एक बल्कि एक सिक्योरिटी रहती है तो हाइड्रो डिलिनेशन प्रेफरेबल इन सॉफ्ट कैटरेक्ट जरूरी नहीं है अगर आप उसमें ये वैक्यूम नहीं करते आप अगर सॉफ्ट कैटरेक्ट बहुत सॉफ्ट कैटरेक्ट है उसके लिए ये करते हैं इसके बाद फॉर एग्जाम्पल बोले के एक चीज़ है एंड इधर न्यूक्लियसिंग कंडीशन में सही अगर सॉफ्ट न्यूक्लियस है जैसे इनका क्वेश्चन है दोनों ऑप्शन है आप पहले उसको डिजनरेशन कर लें और फिर उसको अलग सेपरेट कर दें या हेड कर दें अगर आप सीधे सीधे पर जाएँ तो उसको रखें न्यूक्लियस के ऊपर उसको सर करें रीड द कॉर्टेक्स एज सच सही उसके बाद में चाहे अपना वो सक्शन वैक्यूम किया आप 5 से भेज देना और जस्ट 20 पावर 20 पर पावर एकदम आपका ना वो एकदम लेकिन इसमें यह सॉफ्ट न्यूक्लियस में ट्रेंच बनाना सबसे मुश्किल काम है तो इसमें व्हाट यू इंटेंड टू डू इज बेसिकली न्यूक्लियस के ऊपर रख के आप जब सक्शन करेंगे तो यू आर टेकिंग दैट स्मॉल पीस ऑफ द न्यूक्लियस आउट डायरेक्टली वो पूरा न्यूक्लियस ही आप ऐसा बाहर निकाल लेंगे लेकिन उसमें अमूमन प्रॉब्लम यही होती है ना हाई वैक्यूम के ऊपर वो बाहर वैक्यूम उसको जब पकड़ते हैं तो उसको बेसिकली खा भी जाता है वैक्यूम ही से आना शुरू हो जाता है तो उसमें आपका प्याला एक बाउल वाला जो है वो ज्यादा अच्छा मुश्किल बढ़ जाती है थोड़ी सी हाँ जी वो तो फिर बेहतर है सर बाहर आ जाए तो आसान हो जाता है आपका काम ही आसान हो जाएगा सही बॉटल हाइट वाइज यस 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 फ्लो रेट जी बिल्कुल जी बिल्कुल अगर आप समझते हैं कि पैसे जहाँ फैसिलिटीज कम है जहाँ पे आपको हाई क्वान्टिटी आप एक्सेस क्वान्टिटी आप हाई क्वालिटी उसको अवेलेबल नहीं है चैरिटी है जहाँ पे आप अवेलेबल नहीं है तो पास डोंट फील शाय आप पेइंग एक्स्ट्रा कैपिटल कैटेगरी डोंट फील शाय यू विल बी हैविंग बेटर रिजल्ट्स एज कंपेयर्ड टू अ कॉम्पिटिटर अगर आप इसमें फेवर करनी है तो बेहतर है किसी सीनियर बंदे को दें और जहाँ फैसिलिटी में ट्रैक में भी अवेलेबल हो साथ मेन चीज तो इसमें आपकी सारी सर्जरी ठीक भी हो तो एंडोथेलियम कई दफा इतना डैमेज हो जाता है एंडपॉइंट आपका एंडोथेलियम बचाता है हां जी अगर आप से इसको हटा आगे से करें पीछे प्रोग्रेस करें और ये पेशेंट जो है कि ये इतने अफोर्ड नहीं करने वाले होते इतने हार्ड कट लेके आते हैं जनरली इनमें आप मेरा ओपिनियन है कि आप शुगर प्रेशर क्या आप लोग उसमें जो भी बोलना जो मैं करता हूँ यहाँ पे मेरे को नहीं करता है वोल्ट
साइनरेटिक विट्रस पीछे घूम रहा है इसका। बल्कि इस तरह के पेशेंट्स अक्सर बाद में आके कहते हैं कि जी ये आंखों के आगे कुछ चीज़ें अब आने लग गई, पहले नहीं थी, क्योंकि कैटरेक्ट की वजह से उनको पहले नज़र नहीं आती थी। ये रेक्सेस वाली है सर। डायमंड नाइफ। आपने साइड से किस चीज से पकड़ा हुआ है ये? फोर्सेप्स सिंपल। अच्छा नहीं, निम्बस ये जो है डायमंड नाइफ भी है सर। इसमें इम्पोर्टेंट वही ट्रेंच का, डेप्थ ऑफ ट्रेंच इज वेरी इम्पोर्टेंट एंड लेंथ ऑफ ट्रेंच। Of course, hard cutter with end point is enough here, but it is so hard that it can easily break into two parts if you divide it. Both these are the same problem. You can look at it. Yes, but I think. Yes, you're okay. सर ये इंसिजन में लिम्बल और आपका जो है लिम्बल यानी स्क्लेरल लिम्बल एंड कॉर्नियल, इसमें स्टिग्मेटिज्म ज़्यादा कॉर्नियल वाले में आएगा करेक्ट करने के लिए, बट इफ़ यू वांट टू अवॉइड एस्टिग्मेटिज्म देन लिम्बल इज बेटर और स्क्लेरल टनल थोड़ी बना के। अच्छा लिम्बल इज ऑलवेज बेटर। पीछे बहुत पीछे से आ रहे होते हैं आप। डिफरेंट है, थोड़ा सा करके हम दो लाइन उठा लेते हैं।
it comes out of it's a soft cataract basically hard. White wala white wala hard mein ho jata hai hard mein bhi acha आपने विस्को आपने विस्कोलास्टिक से थोड़ा सा पीछे विस्कोलास्टिक भी डाल दिया है लेंस के पीछे शिफ्ट कर दिया ठीक डिवाइड लिफ्ट एंड ठीक इसमें सिर्फ जो मेन सर फर्क है आपकी डायरेक्शन अब जो जो फेको टिप की डायरेक्शन इज डाउनवर्ड्स अब ऊपर नहीं है नॉर्मली जो फेको चॉप एंड आप करते हैं उसमें थोड़ा फ्लैट रखते हैं इसमें थोड़ा सा डेंजरस है इस लिहाज से न्यू कमर्स के लिए कि डेप्थ की परसेप्शन आपकी होनी चाहिए कि आप ज्यादा डीप नहीं जा रहे जस्ट फॉर द पर्पस ऑफ होल्डिंग द लेंथ बट अगेन सर प्रॉपर बिग रेक्सेस इज एसेंशियल तभी आप ये सारे मैनूवर्स जो आप कह रहे हैं वो कर सकते हैं हाँ जी ये नजर आ रहा है कि आपकी रेक्सेस में छोटी में आप यू कैन नॉट टेक इट आउट 7-8 मिलीमीटर की रेक्सेस लेकिन उसमें अब वंस द लेंस इन द बैग तो फिर तो इतना मुश्किल नहीं है ये तो है सर पता है जब स्कोर करते हैं तो आप अंत में करते खुद हो जाते हैं जब नहीं करते तो ऐसे ही कर दी ये कर सकते हैं से 150 आपने तोड़ दिया देन एट से 60 डिग्री 70 डिग्री फिर जस्ट शॉर्ट ऑफ 10% हैंग होता है और टेंशन रहता है डिस्क से इंट्रोडक्शन हम मोस्टली क्या करते हैं डिस्क से डिस्क डाल के आपने भी प्राप्त करना है जो ट्रेडिशनली हम करते हैं देन क्या नुकसान है टाइम तो लगता है यूनिट थर्ड एस्पिरेशन ऑफ डिस्क एंड देन एट द एंड ऑफ द डे यू फाइंड रेस प्रेशर इन मेनी ऑफ द केसेस इसको लेकर तो नहीं है प्रेशर 30 हुआ है कॉर्निया के ऊपर आप देखते हैं कि उन्हीं बने में हार्ट हुआ है एंड यू हैव टू यू मेडिकल सर्वर टीम में करना पड़ता है दिस इज दिस एडवांटेज दूसरा है प्राइमरी फाइब्रो एडवांटेशन ये कौन करते हैं आप करते हैं कभी कभार अगेन कैंप सर्जरी में दीरा बेटा हाँ इसका वो शर्ट आपके लेफ्ट हैंड में जहाँ से आपने सरल सूट यूज किया था आपके पास कैनुला हाँ जी वो आपने मार डाला हुआ आपको आपने पूरे अपने कोई डिस्को नहीं है डिस्को वही है जो आपने लेंस के साथ आया उसको आप एजेक्ट करते हैं आपके पास दो उसके अलमारी एक तो कोई डिस्को नहीं आ जा रहा देन आपका ऐसी बहुत अच्छा बना हुआ और आप उससे लेंस को मैनिपुलेट भी कर सकते हैं लेंस आगे पीछे ना हो सकता है आप सिंगल कर उससे हम डायर में डायर करके आप बैग ले जाएँ और ड्रोन ड्यू टू सकते डिस्को इन केस मुझे कोई टेंशन नहीं होगी बात पैसा पड़ेगा बहुत अच्छे से आई एम इन मेजॉरिटी ऑफ सर्जरी अगेन सर्जरी से आपने
कि उसमें लेंस ब्रैकेट चले जाता है। यहाँ पे वही सर डायल नहीं नहीं न्यूक्लियस को वही बात शुरू में जो सर से साथ डिस्कस हो रही थी ना सर, मैं थोड़ा सा एडअप करता हूँ, मैं देखी भी है ये। आप देखें कि मैंने ये अपने मनूवर्स चेंज किए थे पहले हाइड्रो करके ना, अमूमन कई लोगों के शुरू में मेरी भी थी, मुबशर को भी देखा है और भी लोगों को देखा है कि वो उसी कैनूला से रोटेट कर लेते हैं। इफ़ यू आर वेरी कंफर्टेबल वाइल डूइंग फेको और मतलब हाइड्रो के बाद, ये सारा इंपॉर्टेंट स्टेप है हाइड्रो के बाद, अगर हाइड्रो के बाद आप उसी वक्त कैनूला से डायल कर लेते हैं गुड, नहीं कर सकते वही सर वाली बात। और अक्सर मैं भी यही करता हूँ और मैंने आदत बना ली है, बल्कि थोड़ा सा विजन ऑन डालें और फिर अपने डायलर से उसको रोटेट करके देखें आर यू प्रॉपर, मतलब आपका डिसलॉज हुआ या नहीं हुआ। एक तो जो आपका डायलर है ना ब्लंट टिप होना चाहिए, शार्प नहीं होना चाहिए क्योंकि अभी कंट्रोल इतना अच्छा नहीं होता, तो कैप्सूल और लेंस के दरमियान जाए और सेंटर में उसको रख के डायल करने की कोशिश ना करें। अगर एक बोल चीज है आप उसके सेंटर में रखकर उसको घुमाने की कोशिश करें तो नहीं घूमेगा, उसकी पेरिफेरी पर रखकर उसको घुमाएंगे तो घूमेंगे। थोड़ा सा लेंस की पेरिफेरी पे जाना है लेकिन इतनी भी पेरिफेरी पे नहीं जाना कि जहाँ पे सॉफ्ट कॉर्टेक्स आ जाए, न्यूक्लियस की पेरिफेरी, न्यूक्लियस की पेरिफेरी पे रख के आप घुमाएंगे तो वो कोई चीज़ जिस तरह आप समझ लें, क्या एग्जांपल दी है प्लेट सर, सिंपल एक प्लेट को आप उसके एज पे हाथ रख के ऐसे करें, सेंटर में रख के आप उसको घुमाने की कोशिश करें नहीं घूमें, उसके साइड से एंड के ऊपर आप उंगली रख के कर रहे हैं वो घूम लीजिए या फोन का डायलर, बड़ी सही मिसाल है वो पहले ढूंढ रहे। अगर बहुत मुश्किल पेश आती है ना तो इसका फिल करके आप एक तरफ से आप दो ले लें, एक डायलर ले लें चप्पल ले लें, दोनों तरफ से हैं तो इजी हो जाएगा आपका, समझ गए मेरी बात। एक अपनी तरफ से रखा आपने वैसे तरफ रखा तो इसमें फिर और आसानी हो जाती है, ऐसे ऐसे जैसे स्टीयरिंग व्हील है ना सर, स्टीयरिंग व्हील बजाते खुद स्टीयरिंग व्हील डिवाइड मैं इस तरह पैडल यूज़ करता हूँ, मैं चॉपर नहीं यूज़ करता, कभी नहीं लिया मैंने, पता नहीं क्यों लोग कहते हैं कि करना चाहिए, शुरू से मुझे जिस तरह सिखाया गया मैं वही सीख लिया, वही चली जा रहा हूँ। और कई बार मैं मुश्किल भी आ गई कि अब मैंने ट्रेंच बना ली और उसको मैं पैडल और फेको टिप से सेपरेट कर रहा हूँ, कुछ फाइबर हैं पीछे के जो पुराने कैटरेक्ट हो जाते हैं ना देर से जो स्लोली बनते हैं, स्क्लेरोसिस जिनकी ज़्यादा होती है वो कुछ फाइबर हैं जो जुड़े हुए हैं, अब उनको अलहदा करने की कोशिश कर रहे हैं नहीं हो रहा, तो आप पैनिक ना हो, अपनी दोनों इंस्ट्रूमेंट बाहर निकालें, विस्को डालें और एक हाथ में डायलर लें एक में पैडल लें और आराम से एक एंड से लेके दूसरे एंड तक उसको क्लियरली सेपरेट करें, ठीक है। यानी आपने जो प्रॉब्लम आ रही है उसका हल निकालना है, पैनिक नहीं होना और ना ही उसको उसी तरह करने की कोशिश करनी, आप करते जाएंगे तो क्या होगा तो एंड पे कैप्सूल में आपकी फेको टच हो जाएगी और वहीं पर सारी डायनामिक्स बदल जाती है, ठीक है ना। तो उसको छोड़ के आराम से दोनों को अलग अलग कर लें, घुमा भी लें, फिर अगर आपने फोर पीसीज हैं तो फोर पीसीज की तो पहले से ट्रेंच बनी भी होगी तो फोर पीसीज हो, दो टुकड़े डिवाइड होने के बाद फिर ट्रेंच नहीं बन सकती क्योंकि अब वो दो टुकड़े हो गए ना उनकी, अब उसकी अपनी पीसीज की स्ट्रेंथ नहीं रही, अब उनको काबू करना मुश्किल है, फिर उसमें फिर आपका चॉपर ही से आपने उसको पीसीज करें तो बेहतर है। या मैं इस तरह करता हूँ कि मैं हाफ ऑफ द न्यूक्लियस की साइड पे प्रोब को टच करके वैक्यूम करके उसको उठा लेता हूँ, आधे टुकड़े उसको उठा के उसके पीछे से पैटर्न यूं करता हूँ तो फिर उसके दो टुकड़े हो जाते हैं, ब्रेक हो जाता है, सॉफ्ट होता है तो वैसे ही आ जाता है। अपने अपने करने के तरीके हैं लेकिन आप लोगों ने शुरू से वो चीज़ सीखनी है जो स्टैंडर्ड है। हम जिस टाइम पे सीख रहे थे उस वक्त हमारे उस्ताद भी सीख रहे थे, वो भी सीख रहे थे और हम भी सीख रहे थे, हमारी दो जनरेशन है जिसने एक्स्ट्रा कैप से स्टार्ट किया, उसने एक्सपर्टीज हासिल की तो सारी बहुत ही मुसीबत पै गई कि अब इसको सीखो, मार्केट की डिमांड है, हर पेशेंट कह रहा है जी तुम लेजर नाल ऑपरेशन कर दो कि नहीं कर, हाँ जी टांका नहीं लगवाना, टीका ना टांका। मैंने 90% फेको जो है प्राइवेट पेशेंट में सीखी, प्राइवेट आप इमेजिन करें कि प्राइवेट पेशेंट कितना डिमांडिंग होता है, क्योंकि सरकारी में जब मैं सीख रहा था तो मैडम समीना भी सीख रही, वो
जितने केसेस होते थे इसको पता है, वो सारे जो फेकोबल केसेस थे ना वो सारे वो अपने आप को मार कर लेते और मुझे देती थी फेकोमॉर्फिक ग्लव फेकोलिटी की 14,000 ये रेट चलते थे 14,000 और लेजर वियन सेंटर में मैं सर्जरी करता था वहाँ पर जाके मैं फेको से उसको स्टार्ट करता इनकी सॉफ्टवेयर न्यूक्लियस अर्ली कैटरेक्ट्स फेको से उसको स्टार्ट किया आहिस्ता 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 करके अगर तो वो फेको हो गई तो उसको फेको में ही करके तो लेंथ भी डाल दिया 5.5 वाला एक स्टिच लगा दिया और अगर लगा कि यहाँ गड़बड़ होने लगी है तो उसको फौरन फिर एक्स्ट्रा कैप्सुलर में कन्वर्ट कर और एक्स्ट्रा कर वो लोग हमेशा उनके पास क्योंकि ट्रेंड सर्जन होते थे वो ऐसी ऐसा सेंटर है जहाँ पे एलआरबीटी वाले सारे जब निकलते हैं वो उधर से स्टार्ट देते हैं अक्सर या मुगल से या लेजर बियन से तो उनके पास ट्रेंड के कुछ सर्जन होते थे मौजूद और वो हर वक्त मुझे कह रहे होते थे कि उनको बुला लें ये टेम्पटेशन होती है कि केस सही हो जाए कि आप किसी और को बुला के अपना काम पूरा करवा लें बट आई नेवर एक्सेप्टेड दैट थिंग क्योंकि अगर वो मैं करता तो फिर मैं खुद कैसे सीखता ठीक है तो आई नेवर आस्क एनीबॉडी टू हेल्प मी ड्यूरिंग दी सर्जरी हेल्प जरूर ली जब अपने स्टाफ पे मौजूद हुए तो सीनियर हुए कि आप हॉस्पिटल में काम कर रहे प्राइवेट पेशेंट्स की कभी नहीं सारा तो कैटास्ट्रोफीज भी होती हैं न्यूक्लियस ड्रॉप हो जाते हैं फ्रेगमेंट ड्रॉप हो जाते हैं कॉर्टेक्स ड्रॉप हो जाते हैं प्रॉब्लम होती हैं लेकिन उनको मैनेज करते हैं ठीक है तो लेकिन यू आर लकी यू आर ब्लेस्ड दैट यू आर वर्किंग इन अ कंट्रोल्ड एंड सेफ एनवायरमेंट जहाँ पे ट्रेंड लोग मौजूद हैं आपको कोई प्रॉब्लम होती है मुबशर को बुला लो उदैर आ जाओ तुम आ जाओ काशिफ आ गया मैं आ गया हमाद साहब आ गए वहीं पर इसको सॉर्ट आउट किया खुदा ना खास्ता न्यूक्लियस ड्रॉप हो गया कासिम को बुला लिया कासिम साहब ने आके उसी वक्त ही न्यूक्लियस निकाल के और लेंस को सर्कल में फिक्स करके मामला खत्म किया नो मोर स्ट्रेस नो मोर यू नो आर्गूमेंट विद द पेशेंट तो ये चीज़ें इस टाइम पे बेस्ट टाइम है आपके लिए कि आप अपने प्रोफिशिएंसी को इंक्रीज करें और सीखें ठीक है ना बजाय ये कि बाद में जाकर वो वाला हाल हो जो हमारा शुरू में हो कि हम प्राइवेट में सीख रहे हैं एक प्रॉब्लम और आता है पेशेंट्स में आपको जब आप कुछ आप करते हैं हार्ट कर लेते हैं आपने सारा कर लिया नीचे से जैसे मैंने बताया सारा जोड़ा है उसके प्याले को आप जितना थिन कर सकते हैं शेव ऑफ कर लें और फिर उसके बाद दूसरी साइड पे रोटेट करके जो दूसरा हिस्सा है उसको पकड़ के जब आप वैक्यूम से पकड़ लेंगे तो फिर जब आप उसको खींचेंगे तो वो पूरा पूरा एक दूसरे के ऊपर रोटेट कर देता है जब ये बॉल बना हुआ है ना ये सिंपल पे चालू कर ले तो उसका एज आ जाएगा ये बात है ये बिल्कुल सही वैक्यूम से आप इसे किस एस्पिरेशन कर रहे हैं ना उसके साथ में उसका एज यूं कर थोड़ा सा ऊपर आ जाता है नीचे डालें उसके ऊपर उसका निकल आया है बाकी कोई नहीं ये साइड का सीए ने वो उसमें इसका समय ख्याल है उसमें सिंपल एक्सेस वाइज बता दीजिए क्योंकि हम लोगों के आप सर जो बता रहे हैं ना एक्सेसिस वो है 60-70 हमारा एक ओरिएंटेशन में खाली ज्यादातर लोगों की 90 और 180 के हिसाब से है कि अगर 90 पे सपोज करते हैं माइनस का किसी का सिलेंडर लगा हुआ है ऑलरेडी माइनस वन का तो उसमें मेन इंस्टीट्यूशन जो है आपकी वो साइड क्या होगी 180 180 भी आप मेन इंस्टीट्यूशन देंगे इसी तरह अगर कोई माइनस माइनस का ये भी माइनस का याद हमारी बात है अगर प्लस का सिलेंडर है उसका 90 पे तो फिर 90 पे ही देना है ये माइनस का वही ना विद द रूल अगेंस्ट द रूल वाली बात आती है कि जो स्टीप है उसके ऑपोजिट आप जाएंगे तो फिर उसको वो बैलेंस करेगा यूटिलाइज कर रहे हैं आप मतलब आप ये समझिए मैं 70 या 60 पे है तो 60 के आपका अगर माइनस का सर ये मतलब लेकिन इसमें सिलेंडर कहाँ है इसमें से था 44 हॉरिजॉन्टल 45 वर्टिकल स्टीप है
वन का सिलेंडर आया ना, लेकिन एक्सिस वन का सिलेंडर माइनस वन एट 110 नीचे लिखा था माइनस वन अगर ये हम 70 इसमें इसी 70 की बात से छुपा देगा आएगा 44 हॉरिजॉन्टल 45 वर्टिकल ठीक है और मिल जाएगा माइनस 1.0 एट से 20 डिग्री आपने क्या करना है इसको ट्रांसपोज करना है प्लस 1.0 एट 110 डिग्री आ जाए ठीक है अब 110 से नीचे लेकिन नहीं ये हम इसकी बात नहीं कर रहे जनरल जनरल बात कर रहे हैं ठीक है जो भी आ रहा है सिलेंडर मतलब सिंपल सर माइनस का सिलेंडर जिस एक्सिस पे है उसको आप 90 के साथ करके कैलकुलेट ऑपोजिट जाना है उसके पास हाँ ठीक है ये इंसिजन में सर एक मैंने भी वैसे कई लोगों को भी देखा आपको भी इसमें देखा है इनिशियल मतलब एक आध सर्जरी में आपने भी किया कि यू गिव अ बेसिकली अ स्लाइट इंसिजन विद द फेको नाइफ टिप एक आप बेसिकली कट करते हैं जो वो आप नॉर्मल जो आपका पहला स्टेप है वो उसी में आप कवर कर रहे हैं बजाय इसके कि नाइफ से आप पहले स्टेप में थोड़ी सी डायरेक्शन चेंज रखते हुए ऐसे डिप लेके फिर ऊपर जाएं तो ये वो कवर कर रहे हैं अब वो कट के बाद नाउ योर डायरेक्शन विल बी स्ट्रेट हाँ वो डाउनवर्ड है ना तो फिर उसके बाद आप स्ट्रेट जाएंगे फिर आगे डिप करेंगे तो मतलब इज इट प्रेफरेबल टू गिव एन इनिशियल कट और डायरेक्टली गो इन आप उतने ही नीचे जाएं जितना आप सोच रहे हैं सही है लेकिन वो कट हार्डली 0.2 बस ये ध्यान में रखना है पता लगे कि वो इंसिजन वो पार्शियल थिकनेस हो गया है सही मेनली सर अगर लिम्बल इंसिजन है तो इनिशियल मोस्ट साइड दैट विल हील इज बेसिकली द लिम्बस ऊपर वाला जो कट है क्योंकि वहीं वैस्कुलराइजेशन है वहीं वेसल आके हीलिंग के प्रोसेस को इन्हांस करेंगी अंदर वाले साइड का आपका इंसिजन बहुत डिलेड हीलिंग करेगा मेन ऊपर वाला ही है तो इसी तरह अगर हम जितना क्लियर कॉर्नियल जाते जाएंगे उसकी हीलिंग उतनी ही डिलेड होती जाएगी सिंपल सी बात अप्रॉक्सीमेशन अच्छी रहती है अच्छा हाइड्रो सर एंड पे जो हाइड्रो आप करते हैं स्ट्रोमल हाइड्रेशन मेन इंसिजन को डू यू प्रेफर टू डू इट बिकॉज आई हैव सीन अ लॉट ऑफ पीपल एक आध दफा मैंने भी अगर आपका अच्छा इंसिजन दिया हुआ है आपने जो है थ्री स्टेप दिया हुआ है तो मेन पोर्ट को अगर आप नहीं भी करते हैं स्ट्रोमल हाइड्रेशन तो वो सील होगा अगर आपने चैम्बर को अच्छी तरह फिल किया हुआ है तो मतलब और अगर मतलब कोई फर्क आता है कि स्ट्रोमल हाइड्रेशन करने का एडवांटेज या डिसएडवांटेज कोई आपको लगता है कि है अगर 30% डैम के तो उनका सी कैंटर पे सब उसमें लेकिन अगर आप देखते हैं कि कैटर कैसा है इसमें यू हैव टू सेपरेट देने की जरूरत है मतलब टाइम ज्यादा लग रहा है आप कर लें और मैं इसमें तो दिख बता रहा था ना कि मैं सेपरेट सीट से जाके लगाता हूं नहीं स्ट्रोमल सर एंड पे जो आप कॉर्नियल स्ट्रोमल हाइड्रेशन मेन पोर्ट को अगर ना करें मेन पोर्ट को अगर स्टेप आपने अच्छा दिया हुआ है और आपने अंदर चैम्बर एसी का आपने ज्यादा मतलब उसको टाइट किया है मतलब चांसेस आर ऑलवेज देयर जस्ट फॉर द सेक जिसमें स्ट्रोमल हाइड्रेशन नहीं कर रहे अगर मतलब यू डोंट प्रेफर द स्ट्रोमल मतलब आप प्रेफर नहीं करेंगे स्ट्रोमल हाइड्रेशन इज ऑलवेज बेटर आप देखते हैं आपको सही करते हैं एंड से देखेंगे आप फील कर रहे हैं थोड़ा सा लीक कर जाता है बिल्कुल है लेकिन अगर उसमें लीक नहीं करेगा ये बात और एक बबल डालता हूँ 600 क्लॉकवाइज चेंज जो
मैंने सब इंसीजनल कॉर्टेक्स को एस्पिरेट करने के लिए और सेकंड पोर्ड इंसीजन के एस्टिग्मेटिज्म को बैलेंस करने के लिए दिया होता है, उधर से एयर इंजेक्ट करता हूँ, उसकी वजह से चैम्बर भी फेल हो जाता है और जो आपका स्टेप इंसीजन है वो भी लॉक हो जाता है, वो लॉक हो जाता है, तो पता भी लग जाता है कि बाहर निकल गई। मतलब मेरे ख्याल है इसमें दोनों व्यूज हैं, जरूरत है कि नहीं है कि वो दोनों है, स्टिच लगाने की जरूरत है कि नहीं, अगर उसका मुंह खुल रहा है और एक स्टिच आपको लगाना पड़े तो कोई हर्ज नहीं, वो भी कोई बजाय बाद में जो आप सारी स्ट्रेस में जाए, एसी शैलो हो जाए, रिलेटिव मेम्ब्रेन बन जाए, पेशेंट को नजर नहीं आ रहा, आप सीधे देख पड़ी देख रहे हैं जो आप सबके सवाल है ना, ये इंस्ट्रक्शन दे रहे अगर आपने इस पेशेंट का यहाँ से मेडिटेट दे दिया पहले मन था 1.5 हो गया, इसके बाद में अगर इसका आपने मेडिटेट की बजाय आपने ऊपर दिया किसी दो इंच दे दिया तो जीरो हो गया। नहीं ये हम प्लस के सिलेंडर की बात कर रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल सर, ये डिपेंडिंग अपॉन पार्शियल आप अगर एलआरआई कर रहे हैं तब होता है, मतलब और सर इसकी लिमिट क्या होगी, आप कितने साइज से ज्यादा बड़ा इंसिजन नहीं देना चाहेंगे, 3 से ज्यादा बड़ा नहीं देना, उसके ऑपोजिट दे दें वो बेहतर है, उससे बड़ा देने में क्या नुकसान है, उससे बड़ा देने आप हीलिंग मुश्किल हो जाएगी, नहीं जैसे आप कहीं 5.5 के लेंस के साथ भी हाइड्रो करके भेज देते हैं, आप भी करते रहे हैं, तो उसमें एस्टिग्मेटिज्म क्या वो मतलब वो करेक्ट नहीं होता, 5.5 में भी सुचरलेस हम कर रहे हैं, अच्छा आप सर दूसरा मेन ये जो पोर्ट्स हैं आप दो प्रेफर करते हैं तीन करते हैं, मैं दो करते हैं, ठीक है, लेकिन इनिशियल बिगिनर्स के लिए साइड पोर्ट जो है सीसीसी के लिए ज़्यादा बेहतर नहीं है क्योंकि आपका चैम्बर मेंटेन रहेगा असल में, बिल्कुल बिल्कुल, ये तो आप क्वेश्चन था आपको उसके रेस्पॉन्स से एक और प्रेजेंटेशन के टाइम आते भी नहीं परमानेंट के ऊपर यार और तो जो एसेंशियल आर उसके बाद में मत लिया पड़ेगा।